हेलो, हाय दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम बाबू बूरी। आज हम आशीष द एजुकेशन फाउंडेशन में आपके लिए लाए हैं राजस्थान बोर्ड द्वारा संचालित पाठ्यक्रम पर आधारित कक्षा 12वीं कला वर्ग का विषय ज्योग्राफी, जिसको भूगोल कहते हैं। इसके खंड ए में मानव भूगोल के मूल तत्व बताए गए हैं और इसका चैप्टर नंबर 1 है मानव भूगोल प्रकृति विषय क्षेत्र ह्यूमन ज्योग्राफी नेचर एंड स्कोप। आइए हम इसका अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं भूगोल यानी अर्थात ज्योग्राफी। ज्योग्राफी का अर्थ व परिभाषा। सबसे पहले हम बात करेंगे ज्योग्राफी जो शब्द है जो अंग्रेजी में लिखा गया है। इस शब्द ये एक ग्रीक भाषा से बना शब्द है जिसका सर्वप्रथम प्रयोग एक ग्रीक विद्वान इरेटोस्थेनीज ने 276 से 194 ईसा पूर्व में किया था। भूगोल की परिभाषा की अगर हम बात करते हैं तो भूगोल एक ऐसा शास्त्र है जिसके अंतर्गत हम पृथ्वी पर होने वाले विभिन्न परिवर्तनों का अध्ययन करते हैं और ये जो विभिन्न परिवर्तनों का हम अध्ययन करते हैं वो विभिन्न प्रकार के आंकड़ों की सहायता से करते हैं और विभिन्न प्रकार के आंकड़ों की सहायता से हम क्या करते हैं पृथ्वी की व्याख्या करते हैं अर्थात वर्णन करते हैं। इस प्रकार किए गए अध्ययन को ही हम क्या कहते हैं भूगोल कहते हैं। इस प्रकार किए गए अध्ययन को ही हम क्या भूगोल एक क्षेत्र वर्णनी विज्ञान है। भूगोल क्षेत्र वर्णनी विज्ञान है जिसके अंतर्गत हम क्षेत्रीय परिप्रेक्ष्य में तथ्यों का अध्ययन करते हैं। भूगोल जो शब्द है अर्थात ज्योग्राफी जो शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर बना होता है जिनको हम जियो प्लस ग्राफोज कहते हैं। जियो का मतलब यहाँ पर अर्थ होता है पृथ्वी होता है और ग्राफोज को हम स्टडी कहते हैं। अंग्रेजी में क्या कहते हैं स्टडी कहते हैं। इसको हिंदी में आप कह सकते हैं अध्ययन करना या वर्णन करना या व्याख्या करना कह सकते हैं। और ग्राफोज को हम ग्राफिया भी कह सकते हैं ग्राफियन भी कह सकते हैं और ग्राफी भी कह सकते हैं। अगर हिंदी में भूगोल शब्द को जानते हैं तो भूगोल शब्द भी हिंदी में भी दो शब्दों से मिलकर बना होता है भू प्लस गोल। ये जो भू है ये पृथ्वी को बताता है अर्थात पृथ्वी होता है इसका मतलब। गोल यहाँ पर स्टडी करने का मतलब नहीं है। गोल का मतलब होता है पृथ्वी की आकृति। ये गोल जो है शब्द है ये पृथ्वी की आकृति को बताता है जो लगभग गोलाकार मानी जाती है। गोलाकार होती नहीं है मानी जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भूगोल के प्रकार यानी भूगोल के टाइप्स ज्योग्राफी के टाइप्स। जो भूगोल खुद अपने आप में एक विषय है। ये एक प्रकार का विषय है। ये बहुत बड़ा विषय है जिसके अंतर्गत बहुत छोटे-छोटे और बड़े-बड़े सब्जेक्ट इंक्लूड होते हैं। जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले बात करते हैं मानव भूगोल की और मानव भूगोल के अंतर्गत हम परिस्थिति विज्ञान का अध्ययन करते हैं। भौतिक भूगोल की भौतिक भूगोल के अंतर्गत हम भौतिक पर्यावरण का अध्ययन करते हैं। ये जो मानव भूगोल है और जो भौतिक भूगोल है ये दोनों की दोनों भूगोल की आधारभूत शाखाएँ हैं। कैसी हैं? आधारभूत शाखाएँ हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट की तो पर्यावरण भूगोल के अंतर्गत पर्यावरण विज्ञान का अध्ययन करते हैं। सांस्कृतिक भूगोल भूगोल के अंतर्गत हम मानव शास्त्र का अध्ययन करते हैं। भौगोलिक चिंतन के अंतर्गत हम दर्शन शास्त्र का अध्ययन करते हैं। सामाजिक भूगोल के अंतर्गत हम समाज शास्त्र का अध्ययन करते हैं। ऐतिहासिक भूगोल के अंतर्गत हम इतिहास का अध्ययन करते हैं। राजनीतिक भूगोल के अंतर्गत हम राजनीतिक शास्त्र का अध्ययन करते हैं। जनसंख्या भूगोल के अंतर्गत हम जनसांख्यिकी का अध्ययन करते हैं। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत हम अर्थशास्त्र का अध्ययन करते हैं। भूगोल में परिमाणात्मक प्रविधि के अंतर्गत हम आर्थिक सांख्यिकी का अध्ययन करते हैं। भूगोल के अंतर्गत गणित एवं खगोलिकी भूगोल के अंतर्गत हम गणित एवं खगोलिकी का अध्ययन करते हैं। भू आकृतिक विज्ञान के अंतर्गत हम भू विज्ञान का अध्ययन करते हैं। जलवायु विज्ञान के अंतर्गत हम मौसम विज्ञान का अध्ययन करते हैं। समुद्र विज्ञान के अंतर्गत हम जल विज्ञान का अध्ययन करते हैं। मृदा भूगोल के अंतर्गत हम मृदा विज्ञान का अध्ययन करते हैं और पादप भूगोल के अंतर्गत हम वनस्पति विज्ञान का अध्ययन करते हैं और प्राणी भूगोल के अंतर्गत हम प्राणी विज्ञान का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं भूगोल की मुख्य शाखाओं के बारे में। जो भूगोल की मुख्य शाखाएं ज्योग्राफी की जो मुख्य शाखाएं हैं वो कौन-कौन सी है उनके अंतर्गत क्या अध्ययन करते हैं। भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी को मानव का घर समझकर उन सभी तथ्यों का अध्ययन किया जाता है जिनसे मानव पोषित होता है। अर्थात मानव का घर पृथ्वी को समझा जाता है। अर्थात इसका मतलब यह है कि पृथ्वी को हम मानव का घर समझते हैं और पृथ्वी को मानव का घर समझकर ही उन सभी तथ्यों का अध्ययन करते हैं जिनके द्वारा मानव पोषित होता है, मानव का जीवन यापन होता है, अर्थात जिनसे मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। अर्थात क्या होता है? जिनसे मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भूगोल में मानव व प्रकृति के अध्ययन पर जोर दिया जाता है। इसका मतलब ये है कि भूगोल के अंतर्गत भूगोल जो विषय है उसके अंतर्गत मानव और प्रकृति दोनों को मिलाकर उनके अध्ययन पर जोर दिया जाता है क्योंकि
इन दोनों को अलग नहीं किया जा सकता क्योंकि ये दोनों ही अविभाज्य तत्व है, दोनों ही अविभाज्य हैं, इनको अलग नहीं किया जा सकता है। इसलिए इनकी 2 शाखाओं का अध्ययन करना ज़रूरी होता है, जिनके अंतर्गत मुख्य 2 शाखाओं की अगर हम बात करते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं भौतिक भूगोल की, फिर बात करते हैं मानव भूगोल की। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं भौतिक भूगोल के बारे में बात कर रहे हैं। तो भौतिक भूगोल में क्या होता है कि इसमें भौतिक पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है। भौतिक भूगोल के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? भौतिक पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है। अर्थात इसमें पृथ्वी की भौगोलिक स्थितियों का अध्ययन किया जाता है, जो हमें दिखाई देती है, उन सब चीज़ों का अध्ययन भौतिक भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। जैसे उदाहरण के रूप में हम लें पर्वत, पठार, नदी इत्यादि का अध्ययन हम भौतिक भूगोल के अंतर्गत करते हैं। दूसरा है मानव भूगोल। अब नाम से पता चल रहा है कि मानव यानी एक ऐसा भूगोल जिसके अंतर्गत मानव को शामिल किया गया है। अब देखिए, जबकि मानव भूगोल में भौतिक पर्यावरण एवं सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच संबंध, मानवीय परिघटनाओं के स्थानिक वितरण, संसार के विभिन्न भागों में सामाजिक, आर्थिक और विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। इसका मतलब है कि मानव भूगोल में भौतिक पर्यावरण तो शामिल होता ही होता है, उसके साथ में हम सांस्कृतिक पर्यावरण को भी शामिल करते हैं। हम बात करते हैं फिर मानव वर्गों और उनके वातावरण की शक्तियों, अर्थात मानव वर्गों और उनके वातावरण की शक्तियों, प्रभावों तथा प्रतिक्रियाओं के पारस्परिक कार्यात्मक संबंधों को प्रादेशिक आधार या क्षेत्रीय आधार पर अध्ययन किया जाता है। अर्थात मानव भूगोल की हम बात करते हैं तो मानव भूगोल के अंतर्गत भौतिक पर्यावरण शामिल होता है, सांस्कृतिक पर्यावरण शामिल होता है, और उसके बाद हम बात करते हैं कि मानवीय परिघटनाओं का स्थानिक वितरण एवं संसार के विभिन्न भागों में सामाजिक, आर्थिक और विभिन्नताओं पर जोर दिया जाता है, क्योंकि सामाजिक, आर्थिक विभिन्नताएं कौन डेवलप करता है? मानव डेवलप करता है। तो अर्थात मानव भूगोल के अंतर्गत हम भौतिक पर्यावरण के साथ में मानव का भी अध्ययन करते हैं। अब बात करते हैं मानव भूगोल की अर्थ व परिभाषा की। तो जो मानव भूगोल है, ह्यूमन ज्योग्राफी है, इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, इस पर ध्यान देंगे। तो मानव भूगोल भूगोल की एक शाखा है, एक मूलभूत शाखा है, जिसके अंतर्गत यानी मानव भूगोल के अंतर्गत हम क्या करते हैं? मानव समाज के क्रियाकलापों यानी मानव समाज के द्वारा किए गए कार्यों और उनके परिणाम स्वरूप, उन कार्यों के करने के परिणाम स्वरूप बने भौगोलिक प्रतिरूपों का अध्ययन हम मानव भूगोल के अंतर्गत करते हैं। इसी की वजह से हम भूगोल की एक शाखा को मानव भूगोल भी कहते हैं, जिसके अंतर्गत इसके अंतर्गत मानव के कौन-कौन से कार्य को शामिल किया जाता है, कौन-कौन से पहलुओं को शामिल किया जाता है, उसके अंतर्गत है सबसे पहले राजनीतिक पहलू, सांस्कृतिक पहलू, सामाजिक पहलू, आर्थिक पहलू। ये एक ऐसे पहलू हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, भूमिका अदा करते हैं मानव को जीवन यापन करने में। सबसे पहले हम बात करेंगे राजनीतिक पहलुओं की, सांस्कृतिक पहलुओं की, सामाजिक पहलुओं की, आर्थिक पहलू। ये विभिन्न प्रकार के ऐसे पहलू हैं जिनको मानव भूगोल के अंतर्गत शामिल किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं मानव भूगोल को भूगोल की आधारभूत शाखा माना गया है। यानी मानव भूगोल को ये कोई बहुत छोटी कोई शाखा नहीं है, ये बहुत ही आधारभूत शाखा है। इसका अगर भूगोल का अध्ययन करना है तो मानव भूगोल का अध्ययन आपको करना ही पड़ेगा। अगर मानव भूगोल, ये क्वेश्चन भी बनता है आपके राजस्थान बोर्ड में, कभी भी क्वेश्चन पूछा पूछा जा सकता है, मानव भूगोल का प्रादुर्भाव और विकास मुख्यतः कौन सी शताब्दी से माना जाता है? तो आपको जवाब देना पड़ेगा कि और मानव भूगोल और का प्रादुर्भाव और विकास मुख्यतः 18वीं शताब्दी से माना जाता है। भूगोल का अध्ययन क्षेत्र यानी भूगोल के अध्ययन क्षेत्र के रूप में हम समकलनात्मक, अनुभविक एवं व्यवहारिक है। यानी समकलनात्मक, हम कुछ कल्पनाएं करते हैं, अनुभव करते हैं, और व्यवहार में कई चीज़ों को लाकर हम भूगोल का अध्ययन करते हैं, जिसके अंतर्गत हम किसी भी घटना का स्थान व समय के संदर्भ में भौगोलिक ढंग से अध्ययन किया जाता है। हम यानी भूगोल के अंतर्गत अगर किसी भी चीज़ का हम व्याख्या करते हैं कि वर्णन करते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि स्थान व समय की। अगर कोई भी घटना घटती है तो कहीं न कहीं कोई न कोई स्थान पर घटी होगी और किसी न किसी समय घटी होगी। तो और कौन से स्थान पर, तो वहाँ की भौगोलिक स्थितियों को ध्यान में रखते हुए उस घटना का हम वर्णन करते हैं, उस घटना के बारे में हम व्याख्या करते हैं। अर्थात हमारे दैनिक जीवन में, अर्थात इसका मतलब यह है कि अर्थात हमारे दैनिक जीवन में हर समय, हर स्थान पर भूगोल का अध्ययन किया जाता है। यानी हर समय, हर पल हमारे साथ में क्या है? भूगोल है। जैसे आप कोई भी स्थान ए पर है और यहाँ भौगोलिक स्थितियाँ आपके अनुकूल है, लेकिन जैसे ही आप ए से बी स्थान पर जाते हैं, तो वहाँ की भौगोलिक स्थितियाँ आपके अनुकूल नहीं है। तो बस इसी तरह के परिवर्तन का अध्ययन करना ही क्या कहलाता है? भूगोल कहलाता है। इसका मतलब ये है कि अगर मान लो आप में ए स्थान पर है और वहाँ की स्थितियाँ ऐसी है कि जो आपके अनुकूल है, तो आप वहाँ पर रह पा रहे हैं।
तो आप वहाँ पर अगर लगातार किसी समय के लिए रह रहे हैं, लगातार एक जगह रह रहे हैं और जैसे ही आप स्थान बी पर जाते हैं तो वहाँ की स्थितियाँ कुछ अलग है, वहाँ समय कुछ अलग आपको नज़र आ रहा है और वहाँ पर आपकी स्थितियाँ ऐसी बनी हुई है कि आपके अनुकूल नहीं है, रहने लायक वो नहीं है स्थान। तो आप इस प्रकार के परिवर्तन को भूगोल के अंतर्गत अध्ययन करते हैं कि ये क्या परिवर्तन ऐसा हुआ है कि मैं ए स्थान पर तो आराम से रह रहा था, लेकिन बी स्थान पर आराम से नहीं रह रहा हूँ। मानव भूगोल को अनेक श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। जैसे जैसे हम मानव भूगोल है उसके टाइप्स भी हम अलग-अलग प्रकार से लिख सकते हैं। आपको ये भी पूछ सकता है कि मानव भूगोल की कौन-कौन सी श्रेणियाँ हैं? नाम लिखो, कोई 2 श्रेणियों के नाम पूछ सकता है, जिसके अंतर्गत हम पहले बात करते हैं आर्थिक भूगोल की, परिवहन भूगोल, राजनीतिक भूगोल। ये मानव भूगोल के टाइप्स कह सकते हैं आप। पर्यटन भूगोल, जनसंख्या भूगोल, नगरीय भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, आवासीय भूगोल, कृषि भूगोल, ये विभिन्न प्रकार के मानव भूगोल की श्रेणियों के अंतर्गत आते हैं। इसके आगे भी बहुत ज़्यादा और भी टाइप्स हैं, जिनका हम अध्ययन मानव भूगोल के अंतर्गत करते हैं। अब हम बात करते हैं मानव भूगोल की विभिन्न विद्वानों के द्वारा दी गई परिभाषाएँ यानी समय के साथ जैसे-जैसे समय गुजरता गया, वैसे-वैसे विकास बढ़ता गया, तकनीकी विकास होता गया, तो जैसे-जैसे विद्वानों ने अपनी-अपनी परिभाषाएँ देना शुरू कर दिया, अर्थात अपनी-अपनी अलग-अलग विद्वानों ने अपनी-अपनी परिभाषाएँ मानव भूगोल के बारे में रखी। सबसे पहले हम बात करेंगे एक जर्मन भूगोलवेत्ता है, जिनका नाम है फ्रेडरिक रेटजेल। इनके अनुसार मानव भूगोल क्या है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं फ्रेडरिक रेटजेल जो जर्मन भूगोलवेत्ता है, इन्होंने मानव भूगोल के बारे में क्या कहा है। सबसे पहले हम कहेंगे कि फ्रेडरिक रेटजेल को क्या कहते हैं? आधुनिक मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, पूछा जा सकता है कि फ्रेडरिक रेटजेल को मानव भूगोल के अंतर्गत क्या कहते हैं? जन्मदाता कौन-सी भूगोल का? आधुनिक मानव भूगोल का। आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आधुनिक मानव भूगोल का जन्मदाता किसे कहते हैं? फ्रेडरिक रेटजेल को। किसे कहते हैं? फ्रेडरिक रेटजेल को। फ्रेडरिक रेटजेल द्वारा मानव भूगोल की परिभाषा जो दी गई है, वो उनकी पुस्तक एंथ्रोपोजियोग्राफी में दी गई है। कौन-सी पुस्तक में दी गई है? एंथ्रोपोजियोग्राफी में दी गई। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है या फ्रेडरिक रेटजेल द्वारा कौन-सी पुस्तक लिखी गई है? तो आपको जवाब दे देना है एंथ्रोपोजियोग्राफी। ठीक है? इनके अनुसार मानव भूगोल यानी किनके अनुसार फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार ये अनुसार जो लिखा हुआ है इसको अनुसार पढ़ना ठीक है मानव भूगोल मानव समाजों और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है और देखो जिस भी वैज्ञानिक ने जिस भी विद्वान ने कोई परिभाषा अगर दी है तो उनको उन्हीं की शब्दों में लिखा जाता है अपनी तरफ से कोई भी शब्द ऐड नहीं किया जा सकता है अगर हम अपनी तरफ से शब्द ऐड करते हैं तो वह परिभाषा गलत हो जाती है क्योंकि उनके अनुसार वो परिभाषा नहीं बन पाती है तो हम जब भी एग्जाम में कोई परिभाषा लिखें अगर किसी वैज्ञानिक या विद्वान के हिसाब से कोई परिभाषा पूछता है तो उन्हीं के शब्दों में हमें जवाब देना चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं कि फ्रेडरिक गेजल के अनुसार मानव क्या है तो मानव भूगोल मानव समाजों और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है फ्रेडरिक गेजल कहते हैं कि जो मानव भूगोल है ये मानव समाज और ये जो मानव समाज जहाँ जिस धरातल पर रह रहा है उनके बीच एक संबंध है उनका संश्लेषित अध्ययन ही क्या कहलाता है मानव भूगोल कहलाता है अर्थात इन्होंने पार्थिव एकता पर जोर इन्होंने क्या दिया है पार्थिव एकता पर जोर देते हुए मानव के क्रियाकलापों पर वातावरण के प्रभाव का वर्णन किया है यानी ये कह रहे हैं कि आपको पार्थिव एकता का मतलब यहाँ पर यह होता है कि पृथ्वी के साथ में आपको एकता का संबंध स्थापित करके रखना चाहिए पृथ्वी के साथ में एकता का संबंध रखने का मतलब यह है कि फ्रेडरिक जेजल कहते हैं कि आप जो पृथ्वी है इससे उतना ही दोहन करें जितना आपको आवश्यकता है अधिक दोहन करने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए अधिक आप दोहन ना करें प्रकृति के साथ में अधिक छेड़छाड़ ना करें क्योंकि प्रकृति क्या है अपना हिसाब किताब बराबर रखती है तो इन्होंने कहा है कि अगर आप पृथ्वी के साथ में एकता का संबंध रखते हैं पृथ्वी के साथ में मिलजुल कर रहते हैं तो पृथ्वी आपको यानी प्रकृति आपको बहुत कुछ उपलब्ध करवाती है और आप उनका आराम से उपभोग कर पाएंगे लेकिन अगर आप उनको पार्थिव एकता को तोड़ते हैं तो आप अगर विभिन्न प्रकार के परिवर्तन पृथ्वी पर करेंगे, विभिन्न प्रकार के कार्यकलाप करेंगे, तो उनका कहीं न कहीं आपको प्रभाव जो है, वो
नकारात्मक प्रभाव जो है, वो इस वातावरण में देखने को मिल सकता है। यहाँ पार्थिव एकता की अगर हम बात करते हैं तो उसका तात्पर्य है कि यदि मानव पृथ्वी के साथ सामंजस्य बनाकर अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, अर्थात मानव पृथ्वी से जितनी आवश्यकता है उतना ही प्राप्त करता है, तो मनुष्य पर वातावरण का कोई गलत प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन अगर मान लो मानव क्या करता है, जब अपनी आवश्यकताओं से ज़्यादा पृथ्वी से उपभोग करता है, तो इस स्थिति में मानव पर वातावरण का गलत प्रभाव पड़ता है, अर्थात नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, क्योंकि पृथ्वी अपना हिसाब किताब बराबर करके चलती है। नेक्स्ट बात करते हैं हम डिकेन व पिट्स के अनुसार मानव भूगोल क्या है। इन दोनों ने डिकेन अर्थात इन दोनों का मतलब क्या है, डिकेन व पिट्स ने क्या कहा है, मानव और उसके कार्यों को समाविष्ट किया है। आपसे इस प्रकार का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मानव और उनके कार्यों को किसने समाविष्ट किया है, डिकेन और पिट्स ने, अर्थात इन्होंने मानव तथा मानव के द्वारा पृथ्वी पर किए गए कार्यों को शामिल किया गया है। यानी इसका मतलब क्या है, डिकेन और पिट्स ने मानव तथा मानव के द्वारा इस धरातल पर, इस पृथ्वी पर किए गए कार्यों को शामिल किया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अमेरिकन भूगोलवेत्ता व रेटजेल की शिष्या एलन सैंपल के अनुसार हम बात करेंगे। यहाँ पर ये रेटजेल है, इसको रेटजेल मत समझना, इसको रेटजेल समझना। इसको क्या समझना है आपको, रेटजेल, रेटजेल। अमेरिकन भूगोलवेत्ता, ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो जाता है कि अमेरिकन भूगोलवेत्ता व रेटजेल की शिष्या एलन सैंपल के अनुसार मानव भूगोल क्या है। तो उनके अनुसार मानव भूगोल यानी एलन सैंपल के अनुसार मानव भूगोल क्या है, तो देखिए मानव भूगोल चंचल मानव और अस्थायी पृथ्वी के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। ये जो एलन सैंपल है ये कहना चाह रही है कि मानव भूगोल क्या है, मानव भूगोल है चंचल मानव और अस्थायी पृथ्वी। चंचल मानव और अस्थायी पृथ्वी का मतलब क्या है यहाँ पर, यानी चंचल मानव है, क्योंकि चंचल मानव का मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि मानव स्थायी नहीं है, फिक्स्ड नहीं है, मानव बहुत चंचल है, चंचल स्वभाव का है। अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए मानव कोई ना कोई कार्य करता रहता है। और इसी प्रकार से हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी भी स्थायी नहीं है, पृथ्वी में भी विभिन्न प्रकार के परिवर्तन होते रहते हैं। तो ये दोनों ही परिवर्तनशील है, मानव भी परिवर्तनशील है, पृथ्वी भी परिवर्तनशील है। तो इन परिवर्तनशीलों का हम पारस्परिक अध्ययन करते हैं, इन दोनों के बीच में संबंध स्थापित करके परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन करते हैं। अर्थात चंचल मानव का तात्पर्य है कि मानव हमेशा क्रियाशील रहता है, क्योंकि मानव अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कुछ न कुछ करता ही रहता है। जबकि समय के साथ जैसे मानव में परिवर्तन होता है, वैसे ही हमारी पृथ्वी में भी परिवर्तन होता रहता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पृथ्वी स्थायी नहीं है। और ये जो एलन सैंपल है ये नियतिवाद की कट्टर समर्थक थी। आपसे ऐसे पूछा जा सकता है कि नियतिवाद की कट्टर समर्थक कौन थी, एलन सैंपल। ठीक है, इनके अनुसार यानी एलन सैंपल के अनुसार मानव अपने विकास की प्राथमिक अवस्था ऐसे ही सक्रिय रहा है, यानी क्रियाशील रहा है, एक्टिव रहा है, तथा उसके समस्त क्रियाकलापों का प्रभाव वातावरण पर पड़ता है। यानी जब से मानव इस धरातल पर आया है तब से एक्टिवनेस दिखाता है, यानी ये क्या है, सक्रिय है, ये परिवर्तनशील है और कुछ ना कुछ कार्य इस प्रकृति से प्राप्त करने के लिए करता रहता है। तो ये समस्त किए गए कार्य का प्रभाव वातावरण पर देखने को मिलता है। इनका पूरा नाम जो एलन सैंपल है, उनका पूरा नाम एलन सी सैंपल है। इनका पूरा नाम क्या है, एलन सी सैंपल है। नेक्स्ट बात करते हैं मानव भूगोल के अंतर्गत हम बात करेंगे फ्रांसीसी मानव भूगोलवेत्ता विडाल डी ला ब्लास के अनुसार मानव भूगोल क्या है। विडाल डी ला ब्लास ने क्या कहा है, देखो सबसे पहले हम बात करेंगे विडाल डी ला ब्लास ने संभववाद विचारधारा की नींव रखी है। आपसे पूछा जा सकता है कि संभववाद विचारधारा की नींव किसने रखी है, विडाल डी ला ब्लास ने रखी है। इनके अनुसार मानव भूगोल पृथ्वी और मानव के पारस्परिक संबंधों का एक नया विचार है। इनके अनुसार, किनके अनुसार, विडाल डिला ब्लास के अनुसार पृथ्वी और मानव के पारस्परिक संबंधों का एक नया विचार देता है। मानव भूगोल क्या करता है, पृथ्वी और मानव के बीच जो संबंध है, पारस्परिक संबंध है, उनका एक नया विचार देता है, जिसके अंतर्गत ये बताने की कोशिश कर रहा है कि पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक नियमों तथा पृथ्वी पर निवास करने वाले जीवों के पारस्परिक संबंधों का अधिक संश्लिष्ट ज्ञान शामिल है। ये विडाल डिला ब्लास ने एक चीज और जोड़ दी है इसके अंतर्गत, यानी भौतिक नियम, यानी पृथ्वी को भौतिक नियम भी, जो पृथ्वी के खुद के नियम बनाए गए वो भी क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। और इस पृथ्वी पर रहने वाले
वाले समस्त जीव-जंतु भी पृथ्वी को कहीं न कहीं नियंत्रित करने की कोशिश करते हैं। तो इनके बीच में एक संबंध बन जाता है जिसको हम विभिन्न प्रकार के तथ्यों की सहायता से अधिक संश्लिष्ट अध्ययन पर जोर देते हैं। उनका हम अध्ययन करते हैं, व्याख्या करते हैं, वर्णन करते हैं कि इस पृथ्वी पर पृथ्वी को अपने आप में भौतिक नियम भी क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं और पृथ्वी पर रहने वाले जीव-जंतु भी क्या करते हैं, इसको नियंत्रित करने की कोशिश करते हैं। इन्होंने मानव भूगोल की परिभाषा में मानव व पृथ्वी के अलावा पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक कारकों तथा इस पर रहने वाले जीवों को शामिल किया है। इन्होंने एक नई बात को शामिल किया है कि पृथ्वी के अलावा पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक कारक भी इन्होंने शामिल किए हैं। उसके अलावा इन्होंने उन सभी जीवों को शामिल किया है जो पृथ्वी पर निवास करते हैं। सारांश रूप में अगर सभी को मिलाकर हम परिभाषा का रूप अगर मानव भूगोल की परिभाषा बताने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि मानव भूगोल वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत पृथ्वी के विभिन्न क्षेत्रों में मानव समूह के प्राकृतिक सांस्कृतिक वातावरण की शक्तियों प्रभावों व प्रतिक्रियाओं के पारस्परिक संबंधों का स्थानिक संगठन अध्ययन मानवीय प्रगति के उद्देश्यों प्रादेशिक अर्थात क्षेत्रीय आधार पर किया जाता है। यानी मानवीय प्रगति के उद्देश्यों से प्रादेशिक आधार पर यानी सभी प्रकार का जो अध्ययन हम करते हैं मानव भूगोल के लिए, वो मानव भूगोल के अंतर्गत वो मानव की प्रगति के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए हम अलग-अलग क्षेत्रों पर अलग-अलग आधार पर करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं मानव भूगोल की प्रकृति। मानव भूगोल की प्रकृति का मतलब मानव भूगोल का नेचर कैसा है, प्रकृति कैसी है? तो प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता एक है जीन ब्रुन्स हुआ करते थे। जीन ब्रुन्स ने मानव भूगोल की प्रकृति को समझाने की कोशिश की है। उनके अनुसार मानव भूगोल की प्रकृति को हम भी समझने की कोशिश करते हैं। देखो, जीन ब्रुन्स के अनुसार जिस प्रकार अर्थशास्त्र का संबंध कीमतों से है, यानी अर्थशास्त्री कीमतों को लेकर ज़्यादा एक्टिव रहता है। भूगर्भ शास्त्र का संबंध चट्टानों से यानी भूगर्भ शास्त्र के अंतर्गत हम चट्टानों का अध्ययन करते हैं। वनस्पति शास्त्र का संबंध पौधों से यानी वनस्पति शास्त्र के अंतर्गत हम पौधों का अध्ययन करते हैं। मानवाचार विज्ञान का संबंध जातियों से यानी मानवाचार विज्ञान का संबंध जातियों से इसका मतलब यह है कि मानवाचार विज्ञान के अंतर्गत हम जातियों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट इतिहास का संबंध समय से है यानी जैसे जैसे समय गुजरता है वैसे वैसे बातें इतिहास के पन्नों में चली जाती है यानी समय के अनुसार हम इतिहास का अध्ययन करते हैं। उसी प्रकार भूगोल का केंद्र बिंदु क्या है, स्थान है। यानी भूगोल का अगर आप ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि भूगोल का केंद्र बिंदु क्या है, स्थान है। अर्थात अर्थात भूगोल का संबंध स्थान से अर्थात भूगोल का संबंध किससे है, स्थान से है। क्योंकि जब तक आप भूगोल का अध्ययन करोगे क्योंकि अलग अलग स्थानों की अलग अलग भौगोलिक स्थितियाँ होती है, उन्हीं के आधार पर क्षेत्रीय आधार पर प्रादेशिक आधार पर भूगोल का अध्ययन किया जाता है। इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस किसको दिया जाता है, स्थान को दिया जाता है। हमारी पृथ्वी पर जो भी मानव निर्मित दृश्य दिखाई देते हैं उन सब का अध्ययन मानव भूगोल के अंतर्गत ही आता है। अब हम एक छोटी सी फॉर्मेट में परिभाषा में लिख सकते हैं कि मानव भूगोल क्या है। तो हम मानव के द्वारा जो भी इस पृथ्वी पर दृश्यों का निर्माण किया जाता है और जो हमें दिखाई देते हैं उन सब का अध्ययन हम किसके अंतर्गत करते हैं, मानव भूगोल के अंतर्गत करते हैं। इसलिए विषय की प्रकृति में मानवीय क्रियाकलाप को केंद्रीय बिंदु में रखा गया है। यानी मानव भूगोल का केंद्र बिंदु क्या है, मानवीय क्रियाकलाप। अगर आपसे ऐसा कोई क्वेश्चन पूछे कि भूगोल का केंद्र बिंदु क्या है तो वह स्थान है। अगर आपको पूछे मानव भूगोल का केंद्र बिंदु क्या है तो आप कह सकते हैं मानवीय क्रियाकलाप। आप क्या कह सकते हैं, मानवीय क्रियाकलाप। नेक्स्ट बात करते हैं विषय रूप में मानव भूगोल विभिन्न प्रदेशों पारिस्थितिक समय समायोजन क्षेत्रीय संगठन पर केंद्रित रहता है। इसका मतलब है कि पारिस्थितिक समायोजन अलग-अलग क्षेत्रों का अलग-अलग होता है तो उनके क्षेत्रीय संगठन पर आधारित होता है, केंद्रित होता है। मानव भूगोल जनसंख्या प्रदेशों और संसाधनों की व्यू रचना करता है। मानव भूगोल क्या करता है, जनसंख्या का निर्माण करता है, अलग-अलग क्षेत्रों का निर्माण करता है, संसाधनों की व्यू रचना रचता है। तो ये सब किसके लिए करता है, मानव खुद अपने लिए करता है। जनसंख्या का निर्माण भी अपने लिए करता है, प्रदेशों का निर्माण भी अपने लिए करता है और संसाधनों का निर्माण भी अपने लिए करता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि मानव क्या है, स्वार्थी है, जो प्रकृति से कहीं ना कहीं चीजें प्राप्त करता रहता है। अब
मानव भूगोल की अलग परिभाषा के बारे में बात करें तो भौतिक पर्यावरण तथा मानव जनित सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के अंतर संबंधों का अध्ययन उनकी परस्पर क्रियाओं के द्वारा किया जाता है। यानी भौतिक पर्यावरण तथा मानव जनित सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के अंतर संबंध, यानी भौतिक पर्यावरण तो प्रकृति के द्वारा बनाया गया पर्यावरण है, और मानव जनित कौन कौन से पर्यावरण में, मानव जनित में कौन से आगे, सामाजिक हो गया, सांस्कृतिक पर्यावरण, इन सब का भौतिक पर्यावरण और मानव के द्वारा निर्माण किए गए सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण का अंतर संबंध का अध्ययन ही उनकी परस्पर क्रियाओं के द्वारा किया जाता है। अब हम बात करते हैं भौतिक पर्यावरण के तत्व कौन-कौन से हैं। तो भौतिक पर्यावरण के अंतर्गत तत्वों की बात करेंगे तो भौतिक पर्यावरण के अंतर्गत भू आकृति यानी भूमि की आकृति, मृदाएँ, जलवायु, जल, प्राकृतिक वनस्पति और विभिन्न प्राणी जात तथा वनस्पति जात शामिल किए जाते हैं। किसके अंतर्गत? भौतिक पर्यावरण के तत्व के अंतर्गत। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भौतिक पर्यावरण के तत्व के अंतर्गत किन-किन को शामिल किया जाता है। तो आप लिखेंगे भू आकृतिक, मृदाएँ, जलवायु, जल, प्राकृतिक वनस्पति और विभिन्न प्राणी जात तथा वनस्पति जात। नेक्स्ट हम बात करते हैं मानव जीवनी सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के कौन कौन से तत्व है। गृह यानी घर, गांव, नगर, सड़कों, रेलों का जाल, खेत, उद्योग, पत्तन, दैनिक उपयोग में आने वाली वस्तुएं तथा भौतिक सांस्कृतिक आय तत्व शामिल है। संस्कृति के आय तत्व शामिल है। इसका मतलब यह है कि भौतिक पर्यावरण के वे तत्व होते हैं जो प्रकृति के द्वारा बनाए गए हैं, और मानव जनित सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के वे तत्व हैं जो वो प्रकृति के द्वारा निर्माण नहीं किए गए हैं। किनके द्वारा है? मानव के द्वारा निर्माण किए गए हैं। किनके द्वारा निर्माण किए गए हैं? मानव के द्वारा निर्माण किए गए हैं। अब हम बात करते हैं मानव भूगोल के का विषय क्षेत्र। विषय क्षेत्र के अंतर्गत हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे मानव भूगोल के विषय क्षेत्र की। तो मानव भूगोल के अंतर्गत निम्नलिखित भिन्न भिन्न प्रदेशों का अध्ययन मानव की उन्नति के उद्देश्य से किया जाता है, जिनके अंतर्गत सबसे पहले हम बात करते हैं जनसंख्या व उसकी क्षमता के अध्ययन करते हैं मानव भूगोल के अंतर्गत। दूसरा हम करते हैं प्रदेश के प्राकृतिक संसाधनों का अध्ययन करते हैं। तीसरा हम करते हैं सांस्कृतिक भूदृश्य व जीवन की मान्यताओं अर्थात सांस्कृतिक वातावरण का अध्ययन करते हैं। चौथा हम अध्ययन करते हैं कालिक अनुक्रम यानी समय के हिसाब से हम अध्ययन करते हैं। पांचवा हम करते हैं समायोजन नियोजन या वह प्रादेशिक, यानी नियोजन का मतलब उसमें शामिल होना, समायोजन होना, सम्मिलित होना, प्रादेशिक संगठन का अध्ययन करते हैं। और अंतिम है पारस्परिक संबंधों अर्थात अन्य प्रदेशों से, यानी दूसरे प्रदेशों से एक प्रदेश का दूसरे प्रदेश के किस प्रकार का संबंध होता है, उनका अध्ययन हम किसके अंतर्गत करते हैं? मानव भूगोल के अंतर्गत करते हैं। ये सारे के सारे भिन्न भिन्न प्रदेशों का अध्ययन हम मानव की उन्नति के उद्देश्य से करते हैं। अब बात करते हैं हंटिंगटन ने मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को दो वर्गों में विभाजित किया है। एक अलग अलग प्रकार का क्वेश्चन बन सकता है। पहला है भौतिक दशाएं, दूसरा है मानवीय अनुक्रिया। यानी आप भौतिक दशाओं को आप भौतिक भूगोल के अंतर्गत मान सकते हैं, मानवीय अनुक्रिया मानव भूगोल के अंतर्गत मान सकते हैं। आप हंटिंगटन ने क्या कहा है? मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को दो वर्गों में बांट कर दिखाया है, दो वर्गों में बांट दिया है। पहला वर्ग जो बताया गया है वो भौतिक दशाएं, यानी भौतिक दशाओं का मतलब यहाँ पर यह है कि भौतिक रूप से जो पर्यावरण बनाया गया है उसके बारे में बात कर रहा है। मानवीय अनुक्रिया यानी मानव के द्वारा किए गए क्रियाओं को इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं अमेरिकी भूगर्भ शास्त्री पिंच और त्रिवार्था ने। पिंच और त्रिवार्था ने क्या कहा है? मानव भूगोल के विषय को निम्नलिखित दो व्यापक वर्गों में यानी दो बड़े वर्गों में विभाजित किया गया है, जिसके अंतर्गत पहला वर्ग बताया है इन्होंने भौतिक या प्राकृतिक पर्यावरण, भौतिक या प्राकृतिक यानी प्रकृति के द्वारा बनाया गया पर्यावरण। दूसरा है सांस्कृतिक या मानव निर्मित पर्यावरण, जिसके अंतर्गत शारीरिक वातावरण घटनाएं शामिल है, जैसे कि मानव बस्तियां और साथ ही कृषि परिवहन से संबंधित विशेषताएं। नेक्स्ट हम बात करते हैं मानव भूगोल के विषय क्षेत्र के मुख्य पहलुओं का संक्षिप्त अगर विवरण करें तो संक्षिप्त विवरण में देखिए यहाँ पर हम छोटा विवरण देखते हैं कि यहाँ पर कौन किसके लिए है। तो जनसंख्या का मतलब यहाँ पर मानव भूगोल के अंतर्गत जनसंख्या वितरण के प्रारूप, यानी वितरण का प्रारूप यानी जनसंख्या का बिखराव कैसा है। जन समूह यानी जो लोगों का समूह बनाया गया वो किस प्रकार का बनाया गया है। प्रवास यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो जो गमन हुआ है वो क्यों हुआ है। प्रवास हुआ है। अधिवास यानी मकानों की स्थिति कैसी है। उसके प्रजातिगत सामाजिक संरचना का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में विवेचना की जाती है, यानी अगर कोई मानव किसी स्थान पर रह रहा है तो जो उसकी प्रजाति है वो कहाँ की है, कैसे रहती है, यहाँ पर उन्होंने मकान कैसे बनाए हैं, वो प्रवास करके आए हैं या यहाँ के मूल निवासी है। ये सब के सब चीज़ों का अध्ययन हम जनसंख्या के अंतर्गत करते हैं। किसके अंतर्गत करते हैं? जनसंख्या के अंतर्गत करते हैं। नेक्स्ट है प्रदेश के प्राकृतिक संसाधन, यानी अलग अलग क्षेत्रों पर अलग अलग प्राकृतिक संसाधन उपलब्ध होते हैं। हर
हर जगह पर पृथ्वी पर एक जगह पर जो प्राकृतिक, जैसे मान लो कि एक जगह ए स्थान पर सोना उपलब्ध है तो बी स्थान पर भी सोना उपलब्ध हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसके अंतर्गत प्राकृतिक वातावरण के विभिन्न तत्वों तथा क्रियाकलापों पर इन तत्वों के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। यानी यहाँ पर प्राकृतिक प्रदेश के प्राकृतिक संसाधन का मतलब है कि प्राकृतिक वातावरण के विभिन्न तत्व का मतलब क्या है कि एक जगह पर अगर मान लो यहाँ पर प्राकृतिक वातावरण के विभिन्न तत्व, एक जगह अगर मौसम सही है तो दूसरी जगह सही हो, ऐसा जरूरी नहीं है। एक जगह मानव के क्रियाकलाप हो सकते हैं कि प्रकृति के खिलाफ जाते हो, एक जगह ऐसा हो सकता है कि मानव के क्रियाकलाप ऐसे हो सकते हैं कि वो प्रकृति का साथ लेकर चलने में विश्वास रखते हो। तो दोनों तत्व शामिल होते हैं, उसको प्रदेश के प्राकृतिक संसाधनों के रूप में माना जाता है। सांस्कृतिक वातावरण से नाम से पता चल रहा है, संस्कृति का निर्माण करना, संस्कृति बनाना और सांस्कृतिक वातावरण बनाना। इसका मतलब है कि ये मानव खुद कर रहा है, इसमें प्रकृति का कोई रोल नहीं होता है। सांस्कृतिक तत्वों के अंतर्गत जीव जंतु एवं मानव का वातावरण के साथ अनुकूलन, जीविका के साधन, परिवहन, भवन, निर्माण सामग्री, अधिवास आदि का अध्ययन किया जाता है। सांस्कृतिक तत्वों के अंतर्गत हम जीव जंतुओं तथा मानव का वातावरण के साथ, जीव जंतु क्योंकि मानव जीव जंतुओं के साथ में रहकर अपना जीवन यापन करता है, क्योंकि मानव स्वार्थी है। मानव जीव जंतुओं से भी विभिन्न प्रकार की चीजें प्राप्त करता है। मानव उनके साथ में अडॉप्टेशन करता है और जीविका के साधन उपलब्ध करवाने की कोशिश करता है अपने आप को। परिवहन के साधन उपलब्ध क्यों करवाता है? क्योंकि वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में अपने आप को सुगमता महसूस करता है। भवन निर्माण करता है कि अपने को सुरक्षित रखने के लिए भवनों का निर्माण करता है। निर्माण सामग्रियों का निर्माण करता है, अपने दैनिक उपयोग में आने वाली चीज़ों का निर्माण करता है। अधिवास यानी मकान वगैरह घर बनाता है। कालिक अनुक्रम का यानी समय, यहाँ पर कालिक यानी समय को बताने की कोशिश कर रहा है। मानव समाज और उसके भौगोलिक संबंध स्थिर नहीं है। इसका मतलब है कि ये जो भौगोलिक संबंध है, भौतिक पर्यावरण है और जो मानव समाज है, इनके बीच में जो भी संबंध है ये स्थिर नहीं है, फिक्स्ड नहीं है, क्योंकि ये सभी क्रियात्मक है। क्रियात्मक यानी ये क्रियाशील है, हर समय के साथ ये बदलते रहते हैं। समय के साथ इन सब में क्या होता रहता है? परिवर्तन होता रहता है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं मानव भूगोल के विषय क्षेत्र में नियोजन व प्रादेशिक संगठन की। इसमें नियोजन व प्रादेशिक संगठन की बात करते हैं। नियोजन में प्रादेशिक संगठन में संसाधनों का समाज के विभिन्न वर्गों में वितरण, यानी जो संसाधन जो संसाधन इस प्रकृति पर उपलब्ध है, उन सब का वितरण हम हमारे समाज में किस प्रकार करते हैं, उनका उपयोग तथा उनका संरक्षण भी मानव भूगोल के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण विषय क्षेत्र है। क्योंकि अगर मान लो हम प्रकृति से जितना प्राप्त कर रहे हैं, अगर हम अकेले ही एक समाज ही उसको सारा का सारा उपभोग करना शुरू कर देगा तो दूसरा समाज क्या करेगा? भूखों मरेगा। उनको विभिन्न प्रकार के संसाधन उपलब्ध नहीं होंगे तो वो दोनों आपस में, एक समाज दूसरे समाज से क्या करेगा? झगड़ा करेगा और मानव अपने आप को ही क्या कर लेगा? नष्ट कर लेगा। तो हम उनका जो वितरण है, जो संसाधन उपलब्ध हमें हुए हैं, उनका सभी वर्गों में, सभी समाजों में बराबर तरीके से उनका वितरण करना चाहिए। उनका उपयोग बराबर तरीके से करना चाहिए। और जितना आप प्रकृति से प्राप्त कर रहे हैं, तो आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, तो जनसंख्या को ध्यान में रखते हुए आपको क्या करना पड़ेगा? उनका संरक्षण भी करना ज़रूरी है। क्योंकि हम आज तो प्रकृति से चीज़ें प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि आने वाले समय में वो प्रकृति से चीज़ें धीरे-धीरे क्या हो जाएँ? कम हो जाएँ या बिल्कुल ही ना के बराबर बच जाएँ या बिल्कुल ही समाप्त हो जाएँ। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम प्रकृति में जो उपलब्ध चीज़ें हैं, उनका संरक्षण करना भी ज़रूरी है ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए अधिशेष बच सके। नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्तमान में असंतुलित विकास के कारण प्रकृति असंतुलित होती जा रही है। वर्तमान समय में क्या हो रहा है कि असंतुलित विकास यानी संतुलन के साथ में विकास को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। मानव क्या हो रहा है? लगातार अपने इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए लगातार काम कर रहा है, लगातार क्रियाशील हो रहा है, लगातार तकनीकी विकास कर रहा है, विकास को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो मानव इतना स्वार्थी हो गया है कि वह दूसरे का ना ध्यान में रखकर भी अपना विकास करते चला जा रहा है, जिसके कारण प्रकृति असंतुलित होती जा रही है। अर्थात वर्तमान में वातावरण अवनयन
वह प्रदूषण की समस्याएँ बढ़ती जा रही है अर्थात वर्तमान में क्या हो रहा है, इन सब का प्रभाव कैसा नज़र आ रहा है कि जो हमारा वातावरण है वो उसमें जो बढ़िया वातावरण था वो खराब वातावरण में बदलता जा रहा है और रोज़ाना नई-नई प्रदूषण की समस्याएँ हमारे को देखने को मिल रही है, जिसके अंतर्गत हम कुछ प्रदूषण के नाम ले सकते हैं आपके सामने, जैसे वायु प्रदूषण हो गया, जल प्रदूषण हो गया है, ध्वनि प्रदूषण हो गया है, विभिन्न प्रकार के ऐसे परिवर्तन जो मानव को खुद को हानि पहुँचाने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अन्य प्रदेशों से संबंध। अन्य प्रदेशों से संबंध का मतलब है दूसरे प्रदेशों से संबंध। इसका मतलब है कि एक प्रदेश का दूसरे प्रदेश से किस प्रकार का संबंध है। पृथ्वी पर मानव एकाकी नहीं है, यानी पृथ्वी पर मानव अकेला नहीं है। अर्थात इस पृथ्वी पर मानव अकेला ही नहीं है, क्योंकि मानव के पृथ्वी तल पर फैले विभिन्न क्षेत्रों से आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक संबंध भी होते हैं। मानव अकेला नहीं है। एक मानव दूसरे मानव के साथ में आर्थिक संबंध भी स्थापित करके रखता है, सामाजिक संबंध भी स्थापित करके रखता है, सांस्कृतिक व राजनीतिक संबंध भी करके चलता है। अगर मानव खुद अपने आप को अकेला समझने लग गया कि मैं तो अकेला हूँ, मेरे अलावा कोई धरती पर नहीं है, तो इससे क्या होगा, विभिन्न प्रकार के संबंध नहीं बनेंगे और मानव लगातार विकास की इस दौड़ में क्या हो जाएगा, पीछे चला जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं मानव भूगोल का विकास। किस प्रकार से मानव भूगोल का विकास हुआ है, तो उसको देखते हैं। तो मानव पृथ्वी की सतह पर पर्यावरण के साथ अनुकूलन व समायोजन की प्रक्रिया तथा इसका रूपांतरण मानव के अभ्युदय, मानव के जन्म के साथ ही आरंभ हो गया था। यानी अगर हम मानव भूगोल के विकास की बात करते हैं तो कोई नई बात नहीं है कि मानव भूगोल का विकास आज हुआ है। ये तो तब से मानव भूगोल का विकास समझा जाता है जब से इस धरातल पर, पृथ्वी पर मानव का जन्म हुआ है, यानी मानव का विकास हुआ है, यानी मानव पैदा हुआ है। जब से मानव इस धरती पर आया है, तब से मानव अपने आप को इस धरती पर अपने आप को स्थापित करने के लिए इस धरती पर, इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी के पर्यावरण के साथ अनुकूलन, एडप्टेशन करता है, समायोजन करने की कोशिश करता है और उसको अपने अनुकूल बनाने की कोशिश कर रहा है। अध्ययन की दृष्टि से मानव भूगोल के विकास को हम 3 युगों में, हम अध्ययन के रूप से अगर हम मानव भूगोल के विकास क्रम को समझने की कोशिश करते हैं तो उसको 3 युगों में बाँटा जा सकता है। पहले की बात करते हैं, प्राचीन काल की बात करते हैं, दूसरा होता है मध्यकाल, तीसरा होता है आधुनिक काल, जो वर्तमान काल को डिनोट करता है। प्राचीन काल जो बहुत ही पुराना काल है, प्राचीन काल के अंतर्गत हम बात करते हैं, प्राचीन काल में विभिन्न समाजों के बीच अन्योन्य क्रिया न्यून थी, यानी एक समाज से दूसरे समाज के बीच में जो क्रियाएं होनी चाहिए, जो संबंध थे, वो प्रगाढ़ नहीं थे, वो एक दूसरे से भिन्न थे, न्यून थे। अर्थात विभिन्न समाजों के बीच आपसी मेलजोल नहीं के बराबर था, क्योंकि एक दूसरे के बारे में ज्ञान सीमित था, क्योंकि एक समाज दूसरे समाज के बारे में नहीं जानता था, तथा तकनीकी विकास का स्तर बिल्कुल ही निम्न था। ये नहीं कह सकते हैं कि तकनीकी विकास बिल्कुल ही नहीं था, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई ना कोई तकनीक तो थी, क्योंकि मानव जब से इस धरती पर आया है तब से अपने आप को इस धरती पर समायोजन करने के लिए कोई ना कोई कार्य, नया नया कार्य करता रहता है। जो नए कार्य होते हैं उसी को हम तकनीकी विकास को कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, चारों तरफ प्राकृतिक वातावरण की छाप थी, यानी चारों तरफ जिस दिशा में भी आप नजर डालते हैं उस दिशा में सब जगह प्रकृति ही सर्वोपरि थी। उस समय प्रकृति को मानव क्या करता था, माता समझकर उसकी पूजा करता था, प्रकृति से डरता था, प्रकृति के ही सब कुछ समझता था। क्यों? क्योंकि उस समय मानव का ज्ञान सीमित था, तकनीकी विकास नहीं था और मानव ऐसा सोचता था कि जो कुछ भी प्राप्त हो रहा है मुझे प्रकृति से ही प्राप्त हो रहा है। अगर मैं इसके खिलाफ जाऊँगा तो ये प्रकृति मुझे देना बंद कर देगी। तो मानव क्या समझता था? प्रकृति को अपनी माँ समझता था और उसकी पूजा करता था। इतिहास से हमें ज्ञात होता है कि प्राचीन सभ्यताओं की अगर हम बात करें, प्राचीन सभ्यताओं में हम बात करें, जैसे भारत की सभ्यता की बात करते हैं, जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता, चीन की सभ्यता की बात करते हैं, मिस्र, यूनान व रोम की प्राचीन सभ्यताओं के लोग प्राकृतिक शक्तियों के प्रभाव को, यानी प्राकृतिक यानी प्रकृति की जो अंतर्गत जो शक्तियां थी उनके प्रभाव को मानते थे। जैसे मान लो कभी कभी क्या हो जाता था, सुनामी आ जाती थी, बाढ़ आ जाती थी और विभिन्न प्रकार के चक्रवात धरातल पर आते थे। तो ये सब के सब मानव उस समय क्या समझता था, क्योंकि बिल्कुल ज्ञान सीमित था, तकनीकी विकास नहीं था, तो ये समझते थे कि प्रकृति हमारे खिलाफ हो रही है, यानी प्रकृति का हमने कहीं ना कहीं क्या किया है, गलत उपयोग किया है, जिसके कारण प्रकृति ये माँ जो है रुष्ट हो गई है, रूठ गई है। ठीक है, नेक्स्ट है, अर्थात वो प्रकृति को ही सर्वोपरि समझते थे, उससे डरते थे और प्रकृति की पूजा
करते थे। यूनानी दार्शनिक थेल्स व एनेक्सिमेंडर ने जलवायु, वनस्पति व मानव समाजों का वर्णन किया है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूनानी दार्शनिक, जो यूनानी दार्शनिक है थेल्स व एनेक्सिमेंडर, कौन कौन है? थेल्स व एनेक्सिमेंडर ने जलवायु, वनस्पति व मानव समाजों का वर्णन किया है। यानी एलेक्सीमेंडर व थेल्स ने क्या किया है? मानव समाज के साथ साथ में इसके अंतर्गत जलवायु व वनस्पति को भी ऐड करके उनका अध्ययन किया है। नेक्स्ट बात करते हैं अरस्तु। अरस्तु ने वातावरण के प्रभाव की वजह से, जो अरस्तु थे, अरस्तु विद्वान थे, इन्होंने क्या किया है? वातावरण के प्रभाव की वजह से ठंडे प्रदेशों में मानव को बहादुर परंतु चिंतन में कमजोर बताया, जबकि एशिया के लोगों को जबकि एशिया के लोगों को एशिया के लोगों को सुस्त परंतु चिंतनशील बताया। इसका ये मतलब है कि अर्थात ठंडे प्रदेशों में रहने वाले लोगों का खून ठंडा पड़ने के कारण उनकी सोचने की क्षमता कमजोर हो जाती है, क्योंकि वह अत्यधिक ठंडे प्रदेशों की जलवायु मानव के अनुकूल नहीं होती, अतः उन्हें जीवन यापन करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है, इसलिए वो बहादुर होते हैं। जबकि एशिया में जलवायु मानव के हिसाब से अनुकूल होती है, तो मानव के हिसाब से अनुकूल होती है, तो यहाँ के लोग सुस्त हो जाते हैं, और लेकिन सोचने, क्योंकि सुस्त पड़े रहते हैं, एक जगह बैठ जाते हैं, सोचना प्रारंभ करते हैं, मनन करते हैं, तो वह चिंतनशील बताते हैं, यानी सोचने में बहुत ही ज़्यादा आगे बताते हैं ठंडे प्रदेशों की तुलना में। इतिहासकार हेरोडोट्स ने घुमक्कड़ जातियों तथा स्थायी कृषक जातियों के जीवन पर वातावरण के प्रभाव का उल्लेख किया है। आपसे पूछा जा सकता है कि हेरोडोट्स ने किनका वर्णन किया है, तो आप यहाँ पर जवाब देंगे, क्या देंगे? हेरोडोट्स जो इतिहासकार थे, इन्होंने बताया कि घुमक्कड़ जातियाँ तथा कृषक जातियों के जीवन पर वातावरण का प्रभाव किस प्रकार से पड़ता है, इनके बारे में इन्होंने बताया है कि जो घूमने वाली जातियाँ हैं, जो घुमक्कड़ जातियाँ हैं, आज यहाँ है, कल वहाँ है, कल परसों वहाँ है, इसका मतलब है कि ए बी सी डी ये स्थान बदलते रहते हैं। और स्थायी कृषक जातियाँ यानी परमानेंट जो रहती हैं, जो किसान जातियाँ हैं, जो एक जगह पर अपना स्थायी जीवन यापन करते हैं, उनके ऊपर किस प्रकार से वातावरण का प्रभाव पड़ता है, उनका वर्णन हेरोडोट्स ने किया है। ऐसे ही हिकेटियस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। हिकेटियस, ऐसे ही हिकेटियस ने क्या कहा है? हिकेटियस ने विश्व के बारे में उपलब्ध भौगोलिक ज्ञान को व्यवस्थित रूप में किया, जिनके कारण उनको भूगोल का जनक कहा जाता है। यानी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भूगोल का जनक किन्हें कहते हैं, तो आप क्या कहेंगे? हिकेटियस को। क्यों कहते हैं? क्योंकि इन्होंने विश्व के बारे में उपलब्ध भौगोलिक ज्ञान को व्यवस्थित रूप में किया, यानी अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग परिभाषाएं दी, अलग अलग भूगोलिक ज्ञान दिया, उन सब का एक जगह सम्मिलित रूप से व्यवस्थित करके एक कह सकते हैं आप ये कि एक भौगोलिक ज्ञान जो है उसको व्यवस्थित कर दिया, जिसके कारण हमें किन्हीं भी चीज को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई, तो इसलिए इनको क्या कहते हैं? भूगोल का जनक कहते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट हम बात करते हैं स्ट्रेबो व उसके समकालीन रोमन भूगोलवेत्ताओं ने मानव व उसकी प्रकृति के स्तर पर भू परिस्थिति के स्वरूपों का प्रभाव का स्पष्ट किया है। नेक्स्ट बात करते हैं मध्यकाल की। मध्यकाल में आते आते नौ चालन संबंधी कुशलताओं व अन्वेषणों तथा तकनीकी ज्ञान व दक्षताओं का विकास होने लगा था, जिसके कारण देश तथा लोगों के विषय के बारे में मिथक व रहस्य खुलने लगे। यानी मध्यकाल आते आते नौ संचालन संबंधी यानी नावों का विकास, जहाजों का विकास होने लगा, जिसके कारण एक आदमी दूसरे क्षेत्रों में जाने लग गया है, तो जिससे कि जो हमारे मन में जिस उस समय के मानव के मन में था कि मैं अकेला हूं, तो उसके जो मिथक थे वो सारे के सारे रहस्य खुलने लग गए, क्योंकि उसको पता चला कि दूसरे क्षेत्रों में भी कुछ लोग रहते हैं। और विभिन्न प्रकार के तकनीकी ज्ञान का विभिन्न प्रकार की खोजों के द्वारा उन्होंने पता लगाया कि इस धरातल पर ये कोई छोटा सा धरातल नहीं है, कोई छोटी सी जगह नहीं है, ये बहुत बड़ी जगह है जहाँ पर मानव रहता है। इस काल में अन्वेषण विवरण प्रादेशिक विश्लेषण पर जोर दिया गया है, खोजों पर जोर दिया गया है, विवरण यानी वर्णन पर जोर दिया गया है, अलग अलग क्षेत्रों के विश्लेषण पर जोर दिया गया है, क्योंकि मानव जहाँ पर रहता था उस क्षेत्र के बारे में भी पूरी तरह से उसको जानकारी नहीं थी। प्रादेशिक विश्लेषण के में प्रदेश के सभी पक्षों का विस्तृत वर्णन किया गया है। इस काल में उपनिवेशीकरण में व्यापारी रुचि रखने के कारण नए नए क्षेत्रों का पता चला। अब इस काल में मध्यकाल में आते आते उपनिवेशीकरण यानी दूसरे क्षेत्रों को अपना क्षेत्र बनाने की जो क्रिया है वो शुरू हो चुकी थी।
और दूसरा व्यापार में रुचि रखने वाले यानी अपना बिजनेस करने वाले, व्यापार करने वाले, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर लाभ कमाने की कोशिश करते थे, सामानों को बेचते थे और वहाँ से कुछ दूसरी चीज़ें प्राप्त करते थे जो उनके पास में नहीं था। तो ये रुचि रखने वाले लोग जब दूसरे क्षेत्रों में जाना शुरू कर दिए तो उनको पता चला कि इस क्षेत्र के अलावा भी दूसरे नए-नए क्षेत्र ये हमारे धरातल पर मौजूद हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आधुनिक काल की, जो वर्तमान काल को डिनोट करता है। इस काल की शुरुआत जर्मन भूगोलवेत्ता हम्बोल्ट, रिटर, फ्रोबेल, पेसेल, रिchthofen व रेडजेल ने की है। आपसे पूछा जा सकता है कि आधुनिक काल की शुरुआत किन भूगोलवेताओं ने की है, तो हम्बोल्ट, रिटर जर्मन भूगोलवेता थे, हम्बोल्ट, रिटर, फ्रोबेल, पेसेल, रिchthofen व रेडजेल ने की है। फ्रांस में मानव भूगोल का सबसे अधिक विकास हुआ। आपसे पूछा जा सकता है कि किस देश में सबसे ज़्यादा मानव भूगोल का विकास हुआ है, तो क्या लिखेंगे, फ्रांस में। अमेरिका में एलन सैम्पल, हंटिंगटन, बोमेल, कार्ल सावर, ग्रिफिथ टेलर ने मानव भूगोल के विकास में योगदान दिया है। ब्रिटेन में हर्बर्टसन, मैकिन्डर, रॉक्सबी, फ्लूअर ने मानव भूगोल के विकास में विशेष योगदान दिया है। 20वीं सदी में आते आते विश्व के सभी देशों में मानव भूगोल का विकास हो चुका था या हुआ है। यानी 20वीं शताब्दी के आते आते ऐसा कोई भी देश नहीं बचा है जहाँ पर मानव भूगोल का विकास नहीं हुआ हो। इस काल में यानी आधुनिक काल में प्रारंभिक दौर में मानव वातावरण संबंधों का नियतिवाद, संभववादी, नवनियतिवादी विचारधाराओं के अनुसार अध्ययन किया जाता है। यानी आधुनिक काल में हम नियतिवाद का अध्ययन करते हैं, संभववाद का अध्ययन करते हैं, नवनियतिवाद का अध्ययन करते हैं। ये वाद जहाँ पर शब्द लग जाता है वो एक अपने आप में विचारधारा हो जाती है, यानी विचारधारा कहीं ना कहीं लोगों का विचार है। नियतिवाद में प्रकृति को सर्वोपरि माना गया है, जबकि संभववाद में मानव को सर्वोपरि माना गया है। नियतिवाद में प्रकृति को सर्वोपरि, क्योंकि नियतिवाद निश्चयवाद का रूप है, नियतिवाद कह सकते हैं या निश्चयवाद कह सकते हैं। ठीक है, यानी इसका मतलब है कि ये जो प्राचीन समय है उसको बताने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि प्राचीन समय में मानव के पास में तकनीकी ज्ञान बिल्कुल भी नहीं था, तो उस समय वह प्रकृति को पूजता था, प्रकृति की पूजा करता था। इसका मतलब है कि प्रकृति ही वहाँ पर सर्वोपरि थी। संभववाद यानी पॉसिबिलिज्म का मतलब हो गया है कि सब कुछ संभव है। अब मानव क्या कर रहा है, तकनीकी विकास कर लिया है, आधुनिक समय में आते आते इतना तकनीकी विकास कर लिया है कि मानव सब चीज़ों को अपने अनुकूल बदलने की कोशिश कर रहा है, इस पर्यावरण को बदलने की कोशिश कर रहा है, तो इसमें मानव को सर्वोपरि माना गया है। 21वीं सदी के आरंभ में नवनियतिवाद विचारधारा की सहायता से नियतिवाद व संभववाद के पारस्परिक संबंधों पर जोर दिया गया है। इस विचारधारा को रुको और जाओ के नाम से भी जाना जाता है। नवनियतिवाद के प्रवर्तक ग्रिफिथ टेलर थे। आपसे पूछा जा सकता है कि नवनीतिवाद के प्रवर्तक कौन थे, ग्रिफिथ टेलर है, और इन्होंने 21वीं सदी में एक नई विचारधारा का नाम दिया जो मध्यम मार्ग को अपनाने की कोशिश करता है, जिसको रुको व जाओ के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेडरिक ड्रेजल को आधुनिक मानव भूगोल का कुछ मानव भूगोल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनका अध्ययन करना जरूरी है। फ्रेडरिक ड्रेजल ने आधुनिक मानव भूगोल का संस्थापक कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने मानव समाजों एवं पृथ्वी के धरातल के पारस्परिक संबंधों का संश्लेषणात्मक अध्ययन पर जोर दिया है। 1930 के दशक में मानव भूगोल का जो विभाजन है वो दो शाखाओं के रूप में हुआ है, सांस्कृतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल। देखो यहाँ पर ये अलग क्वेश्चन है, आपसे अगर कोई पूछे कि भूगोल की दो मुख्य शाखाओं के नाम, तो आप लिखोगे भौतिक भूगोल, मानव भूगोल। अगर आपको ये पूछे 1930 के दशक में मानव भूगोल का विभाजन किन दो शाखाओं में हुआ है या मानव भूगोल का विभाजन किन दो शाखाओं में किया गया है, तो सांस्कृतिक भूगोल, मानव भूगोल, ये सांस्कृतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं 1970 के बाद मानव भूगोल में अनेक विचारधाराओं का प्रभुत्व रहा है, जिसमें दो विचारधाराएं महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। मानव कल्याण परक विचारधारा, दूसरी है आचरण परक विचारधारा। मानव कल्याण परक विचारधारा में का संबंध लोगों के सामाजिक कल्याण से है। मानव कल्याण परक विचारधारा का संबंध किसे है, लोगों के कल्याण से है, यानी सामाजिक कल्याण से, लोगों का सबका सामाजिक कल्याण करना, जिसके अंतर्गत मानव का सामाजिक कल्याण के अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ आती है, मानव का स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास, ये महत्वपूर्ण पक्ष हैं जो मानव के लिए विकास के लिए जरूरी है। ये सब के सब अगर मानव को मिल जाएंगे तो वो उस वहाँ पर रहने वाले समाज के लोगों का कल्याण होगा। तो इसलिए इस विचारधारा को मानव कल्याण परक विचारधारा कहा गया। आचरण परक विचारधारा अर्थात मानव आर्थिक क्रियाएं करते समय हमेशा आर्थिक लाभ पर विचार नहीं करता है, बल्कि उसके ज़्यादातर निर्णय यथार्थ पर्यावरण की अपेक्षा मानसिक मानसिक मानचित्र पर आचरण पर्यावरण पर आधारित होते हैं। यानी ऐसा नहीं है कि मानव हमेशा क्या करता रहता है, क्रियाएं, आर्थिक क्रियाएं करता रहता है और अपने
हमेशा क्या करता रहता है, आर्थिक लाभ पर विचार करता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उसके ज़्यादातर जो निर्णय होते हैं वो पर्यावरण की अपेक्षा मानसिक मानचित्रण यानी पर्यावरण की अपेक्षा वो मानसिक मानचित्रण यानी आचरण पर, जिस प्रकार का वो आचरण करता है उसी के आधार पर वो अपने निर्णय लेता है। नेक्स्ट बात करते हैं मानव भूगोल के कुछ मुख्य उप क्षेत्रों की। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मानव भूगोल के कुछ मुख्य उप क्षेत्रों के नाम लिखिए। उसके अंतर्गत आप व्यवहार भूगोल जिसको बिहेवियरल ज्योग्राफी कह सकते हैं, सामाजिक कल्याण की भूगोल यानी ज्योग्राफी ऑफ सोशल वेलबींग कह सकते हैं, सांस्कृतिक भूगोल यानी कल्चरल ज्योग्राफी कह सकते हैं, ऐतिहासिक भूगोल यानी हिस्टोरिकल ज्योग्राफी कह सकते हैं, कृषि भूगोल एग्रीकल्चर ज्योग्राफी कह सकते हैं, और संसाधन भूगोल रिसोर्स ज्योग्राफी कह सकते हैं। ये मानव भूगोल के कुछ मुख्य उप क्षेत्र हैं, उप शाखाएं इनको कह सकते हैं। मानव भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में बात करेंगे तो अगला बिंदु आएगा हमारा, अगला बिंदु है मानव भूगोल के त्रिसंतुलन घटक। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मानव भूगोल के त्रिसंतुलन घटक कौन कौन से हैं? आप कह सकते हैं जैविक घटक, अजैविक घटक और सांस्कृतिक घटक। कौन कौन से घटक कह सकते हैं? जैविक घटक, अजैविक घटक और सांस्कृतिक घटक। भूगोल वेता ग्रिफिथ टेलर ने दो विचारों पर्यावरण निश्चयवाद और संभववाद के बीच के मध्य मार्ग को प्रस्तुत करके एक नई संकल्पना जिसको हम नव निश्चयवाद या नव नीतिवाद कह सकते हैं प्रस्तुत की है, और इसको हम रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से भी जानते हैं। अर्थात प्राकृतिक नियमों का अनुपालन करके हम प्रकृति से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इनके अनुसार प्रकृति का उतना ही दोहन करो जितना प्रकृति अनुमति देती है, अर्थात उन सीमाओं में जिनमें पर्यावरण को हानि न पहुंचे। इसका मतलब है कि जैसे अगर हम मान लो पहले हम पर्यावरण निश्चयवाद, इसको नियतिवाद के नाम से भी जाना जाता है, इसमें प्रकृति को सर्वोपरि माना जाता है, इसमें नेचर को ही सर्वोपरि माना जाता है। अगर नेक्स्ट बात करते हैं संभववाद की, तो संभववाद पॉसिबिलिज्म को बताता है। इसमें हम मानव को सर्वोपरि मानते हैं। किसको सर्वोपरि मानते हैं? मानव को सर्वोपरि मानते हैं। हम पहले नेचर से सीधे ही मानव पर जा रहे हैं, यानी हम सीधे पर्यावरण नियतिवाद से हम सीधे ही संभववाद की ओर जा रहे हैं। लेकिन ये जो ग्रिफिथ टेलर भाई साहब कहते हैं कि भाई साहब आप सीधे ही गमन मत करो, क्योंकि सीधे ही जाओगे तो आप उतना सब कुछ प्रकृति का अत्यधिक दोहन कर लोगे कि आने वाली पीढ़ियों के लिए ये कुछ भी अधिशेष नहीं बचेगा। ग्रिफिथ टेलर कह रहे हैं कि आप संभववाद की ओर बढ़ो, मैं आपको रोक नहीं रहा हूँ, लेकिन आप यहाँ सबसे पहले एक मध्यम मार्ग अपनाओ, यानी उतना ही वर्तमान में जितना आपको ज़रूरत है, जितनी आपकी आवश्यकता है उतना ही दोहन करो, और उस दोहन को आगे में बढ़ाते हुए आगे की ओर प्रस्थान करो। ऐसे ही सीधे ही आप नियतिवाद से संभववाद की ओर नहीं जा सकते हो। इसी वजह से एक नई विचारधारा का प्रस्तुतिकरण हुआ जिसको नव निश्चयवाद या रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं निश्चयवाद व संभववाद में अंतर क्या है। निश्चयवाद व संभववाद ये मानवीय कार्यों पर, निश्चयवाद की हम बात करते हैं तो मानवीय कार्यों पर पर्यावरण नियंत्रण का समर्थन करने का दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है, अर्थात इसमें प्रकृति को सर्वोपरि माना गया है। मानवीय कार्यों पर पर्यावरण का नियंत्रण करने का समर्थन, यानी निश्चयवाद में क्या है, विभिन्न प्रकार के जो भी मानव कार्य करता था प्राचीन समय में उन सब पर प्रकृति का नियंत्रण था, पर्यावरण का नियंत्रण था, अर्थात प्रकृति ही सर्वोपरि थी। और निश्चयवाद में क्या है, यह आमतौर पर पर्यावरण के कारकों से प्रभावित एक निष्क्रिय अभिकर्ता एजेंट के रूप में मानव पर अपना रवैया, निर्णय लेने और जीवन शैली का निर्धारण करता था। यानी निष्क्रिय अभिकर्ता, निष्क्रिय अभिकर्ता यानी पर्यावरण आमतौर पर पर्यावरण कारकों से प्रभावित, यानी अभी मानव क्या है, सक्रिय, पूरी तरह से सक्रिय नहीं हुआ है, एक निष्क्रिय अभिकर्ता है, एजेंट है, जो क्या करता है, मानव दूसरे मानव पर अपना रवैया बताता है, निर्णय लेने और जीवन शैली का निर्धारण करने में मदद करता है। इस विचारधारा का समर्थन करने वालों में यूनानी और रोमन विद्वान थे। अब बात करते हैं संभववाद की। संभववाद ये भौतिक परिवेश को संदर्भित करता है तथा मनुष्य इसका लाभ उठाता है। संभववाद में क्या करता है, जो भी कुछ भी नजर आ रहा है उसका मनुष्य क्या करे, लाभ उठाता रहे, वहां से दोहन करता रहे। सब कुछ पॉसिबल है, मानव ने तकनीकी विकास कर लिया है जिसकी वजह से मानव सोच रहा है कि मैं ही सर्वोपरि हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, मैं सब कुछ इस प्रकृति से प्राप्त कर सकता हूँ। इसमें पॉसिबिलिज्म में क्या बताया गया, संभववाद में प्रकृति के बजाय मानव को महत्व देता है, अर्थात मानव को सर्वोपरि माना जाता है। इस विचारधारा का समर्थन लुसियन फेवरे व विडाल डिला ब्लास ने किया था, और इस विचारधारा ने, संभववाद की विचारधारा का जो नींव है वो विडाल डिला ब्लास ने ही रखी थी। तो आशीष द एजुकेशन फाउंडेशन में आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा, आपके तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करते हैं। तो इसलिए ऐसे ही और आगे वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को आप लाइक कीजिए, हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटी पर दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको
मिलता रहे। जैसे ही नया वीडियो अपलोड होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।